क्या करना। तस्मात् भारत सर्वात्मा भगवान ईश्वरो हरि, उस परम ब्रह्म परमात्मा का चिंतन करो। उसका स्मरण करो। जब इतनी बात राजा सुखदेव ने, अच्छा एक बात और बताऊं, जब राजा परीक्षित गंगा जी के तट पर पहुंचे, किसके लिए पहुंचे? अपनी मुक्ति का साधन खोजने के लिए। तो क्या राजा परीक्षित की मुक्ति नहीं होती? सुखदेव स्वामी आ गए, सुखदेव स्वामी नहीं भी आते तो राजा परीक्षित की मुक्ति नहीं होती है?